चलिए आज हम इंडिया के नेशनल बर्ड के बारे में जानते हैं। इंडियन पीकॉक पैवो क्रिस्टेटस इंडिया का राष्ट्रीय पक्षी है। यह रंगीन हंस के आकार का पक्षी है। इसका मेटेलिक ब्लू कलर का सिर और चमकदार नीली गर्दन और ऊपरी शरीर होता है। पूंछ में लंबे सजावटी पंख होते हैं। इनके शरीर की कुल लंबाई लगभग 2.3 मीटर मीन 7.5 फीट होती है। 1963 में मोर को भारत का राष्ट्रीय पक्षी घोषित किया गया था क्योंकि इसकी भागीदारी भारतीय परंपराओं और पौराणिक में थी। थैंक यू।